Good morning, everyone, and a pleasure to be in this forum. I think it's a great opportunity. Rajniji, thank you for inviting us to be a part of this. There are very few opportunities that, as citizens of this country, we get an opportunity to contribute somehow to building the nation. I know there are people who here who full-time job is that, and people like us who work in the industry, we focus mainly on generating profit and, you know, maximizing revenue for our organizations. But you know, when I heard of being a part of this summit, I thought it was a useful place to, you know, bring in some fresh thinking, listen to some things that the infrastructure sector is dealing with, maybe also take away something in what we can bring in as an organization, as an industry, and then, you know, make it available for everybody all around. You know, while I'll be talking a little bit about what I wanted to say later on in the evening, one thing that struck me is, you know, infrastructure lives for people a certain way. At least when I look at it from a company perspective, infrastructure means big business, and that's the end of it. Rarely does it show up for us as something that is nation building, something that can contribute to the economy. It can contribute to the economy of our company for sure, but, you know, not to the economy of the country as a whole. So, you know, lots more to say about that in the evening when I speak, but till then, I think have a great day. You know, bring in your thinking. Please feel free to ask questions. Meet us, talk to any of the panelists here, and, you know, have a fun day today. Yeah, thank you. I had put together a presentation to talk about today, and I changed my mind in the morning. And I spent the last 5-6 hours putting together actually what I want to speak. I thought, you know, one is that I can speak about my organization. I can speak about how great we are. I can speak about how fabulous products we make and all of that. But I think that will defeat the purpose of why we are here. And, you know, I thought it would be a useful opportunity to really speak about something close to my heart, which is building our nation. And then look to see how us as a company and we as an industry and as players who are involved in infrastructure building can support the nation in building the infrastructure the nation deserves. So warm welcome to everybody to the last conversation of the day, and to all the speakers who are still here, and to all the key decision makers, the industry leaders, the guests, and obviously all the students that are here today to grace this occasion. It's been a great day today listening to everyone speak. We've heard many things, many conversations. You know, it's a privilege to be the last speaker to kind of, you know, sum up and close whatever got discussed the whole day today. So, you know, mostly when people sum up at the end of the day, they leave you coming to a conclusion, don't they? Mostly when you summarize something or sum up something, you are left at the conclusion. My intention today is to leave you with the opposite. Okay, so my objective is to leave you more confused than you started before this conversation. Let me see if I can fulfill on that. Meri koshish yahi rahegi ki jitni aapko clarity aaj subah se aayi hai, wo puri tarah gayab ho jaye aur aap zyada soch mein yahan se chale jao. Aur main iski puri tarah koshish karunga. Shuruaat karte hain janne se ki infrastructure ka matlab kya hai. Hum subah se baat kar rahe hain infrastructure. कोई बता सकता है इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब क्या है? जस्ट शाउट आउट. इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब क्या है आपके लिए? क्या है? कोई बताइए. ओके, वेरी गुड. फाउंडेशन फॉर ऑल इकोनॉमिक एक्टिविटीज. ये एक राइट आंसर के कैटेगरी में गिरता है. और क्या है? डेवलपमेंट. ओके, और क्या है? सपोर्टिंग एक्सेसरीज. ओके, तो अगर आप अगर देखोगे कि आपका और इंफ्रास्ट्रक्चर का रिश्ता बहुत कमजोर है, एंड मैं मतलब जो इंफ्रास्ट्रक्चर में काम करते हैं उनको नहीं बोल रहा हूं, एज अ सिटीजन मैं बोल रहा हूं, एक आम नागरिक के तौर पे आपका इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ रिश्ता बहुत कमजोर है. यू डोंट नो व्हाट इंफ्रास्ट्रक्चर इज, यू डोंट थिंक अबाउट व्हाट इंफ्रास्ट्रक्चर इज. और ये मुझे क्यों पता है क्योंकि मैं भी ऐसे ही हूं. तो जब मैं आज यहां आने वाला था तब मैंने सोचा यार इंफ्रास्ट्रक्चर सुना तो बहुत है, but let me look at what does it really mean. So I started to look for myself what is this whole deal around infrastructure. So I came up with first, you know, government spending. Sabse pehla jawab jo aaya ki
गवर्नमेंट बनाता है तो खर्चा तो गवर्नमेंट करता है। दूसरी चीज जो आई वो थी कि बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं। तीसरी चीज आई कि डैम्स बनाते हैं, हाईवेज बनाते हैं, रेलवेज बनाते हैं, मेट्रो स्टेशन बनाते हैं, मेट्रोज बनाते हैं, एयरपोर्ट्स बनाते हैं, वगैरह वगैरह। तो इस सब को हम बोलते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर। ये कुछ जवाब है जिसको मैं बोलूंगा ऑब्वियस से हैं। दीज आर आंसर्स दैट आपको भी जब जैसे मैं बात करना शुरू करूंगा आपको लगा हाँ ये सही बोल रहे हैं, बिल्कुल इंफ्रास्ट्रक्चर तो यही होता है, मुझे पता था ये। थोड़ा और आप गौर से देखोगे जो लोग इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्री के साथ काम करते हैं या इंडस्ट्री में काम करते हैं उनको अगर पूछोगे तो वो बोलेंगे कि लेवल से यू नो इंफ्रास्ट्रक्चर इज कॉम्प्लेक्स, इट्स नॉट ईजी, इंफ्रास्ट्रक्चर इज चैलेंजिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर इज अ हेडेक समटाइम्स, क्योंकि चीजें कभी कभी खत्म नहीं होती, जस्ट डोंट गेट ओवर। फॉर सम पीपल इंफ्रास्ट्रक्चर विल एग्जिस्ट एज एन अपॉर्चुनिटी, यू नो बिग बिजनेस, बिग वॉल्यूम, बिग नंबर्स, बिग नंबर ऑफ यू नो वट एवर यू आर सप्लाइंग बींग सोल्ड। फॉर सम पीपल इंफ्रास्ट्रक्चर इज अबाउट टेंडरिंग, फॉर सम पीपल इंफ्रास्ट्रक्चर इज अबाउट कॉन्ट्रैक्टिंग, फॉर सम पीपल इंफ्रास्ट्रक्चर इज अबाउट L1। यू अंडरस्टैंड L1 राइट, लाइक गेटिंग थिंग्स एट द लोएस्ट कॉस्ट। तो जब इंफ्रास्ट्रक्चर का नाम आता है तो सबसे पहला दिमाग में ख्याल आता है L1। एंड एज अ कंपनी वी टू समटाइम्स फॉल इन टू दैट ट्रैप, लाइक समवन इन माई टीम सेज सर एक यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट आ रहा है, ऐसे छोड़ो यार प्राइस तो मिलने वाली है नहीं, क्या पॉइंट है, राइट? नाउ दीज आर ऑल वॉट वी कॉल दी ऑब्वियस आंसर्स जो आपके मन में चलते रहते हैं। तो ये एक किस्म के जवाब है कि इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है। दूसरे किस्म का सवाल ये है सही आंसर्स क्या है। तो कुछ लोग बोल रहे थे जो सही आंसर्स थे कि देश को बनाता है, इकोनॉमी को बूस्ट देता है इंफ्रास्ट्रक्चर, आपके लाइवलीहुड को बढ़ाता है। आप उदाहरण ले लो, कहीं भी जब गवर्नमेंट बोलता है कि हम एक नया एयरपोर्ट अनाउंस कर रहे हैं, द मोमेंट दे अनाउंस द एयरपोर्ट और मच बिफोर पीपल एनीवे नो, लैंड प्राइसेस अप्रिशिएट एवरीवेयर अराउंड, एंड जब काम शुरू हो जाता है तो एक पूरी इंडस्ट्री बन जाती है अलॉन्ग द रोड टू दैट एयरपोर्ट, अलॉन्ग द हाईवेज, होटल्स, रेस्टोरेंट्स, शॉप्स, यू नो लोग बिल्डिंग्स बनाना शुरू कर देते हैं, तो एक पूरी इकोनॉमी तैयार हो जाती है। तो ये भी सब हम जो ये मैं इसको बोलूंगा कि ये जो आंसर्स हैं वो फॉल करते हैं कैटेगरी में जो सही जवाब है। इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में एक ये भी चीज़ कहते हैं कि थोड़ा अनप्रिडिक्टेबल होता है इंफ्रास्ट्रक्चर, स्पेशली टाइमलाइंस को लेके। ऐसे नहीं कि हर कोई लेट होता है, बट थोड़ा बहुत तो अंडरस्टूड है कि आगे पीछे होने वाला है कोई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है तो। अगर आप कोई भी बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के बारे में सोचोगे कहीं ना कहीं आपको महसूस आपके दिमाग में बैक ऑफ द माइंड रहेगा कि यार बोल तो रहे हैं इतने दिन में हो जाएगा, क्या वाकई होगा? नो दैट्स द राइट आंसर्स दैट ऑल ऑफ अस हैव अराउंड इंफ्रास्ट्रक्चर, बट आई एम नॉट गोइंग टू टॉक टू यू अबाउट द राइट आंसर्स एंड द ऑब्वियस आंसर्स। मैं आपसे बात करूंगा नॉट सो ऑब्वियस के बारे में, जो चीज़ें शायद आपने सोची नहीं होगी और जो शायद मुझे तो नहीं समझी थी जिससे पहले मैं आज बात करने के लिए जब प्रिपेयर कर रहा था तब मेरे ये चीज़ें कुछ समझ में आई। आई थॉट आई शेयर दीज विथ यू टुडे। उससे पहले मैं आपको एक सवाल पूछना चाहता हूँ और ये जवाब अगर आप सही तरीके से दे सके तो मैं कोशिश करूंगा आपको एक प्राइज देने की कोशिश करूंगा, प्रॉमिस नहीं है, अगर कुछ बचा होगा तो मेरी टीम के पास। बड़ा सिंपल सवाल है, रेडी? रेडी नहीं रेडी क्या है, ओके? बस पहले आई या बस स्टैंड? बस पहले आई या बस स्टैंड? बस पहले आई थी, ओके? कितने लोग बोलते हैं बस पहले आई थी, हाथ उठाइए, ओके? कितने लोग बोलते हैं बस स्टैंड पहले आई थी? कम लोग बोल रहे हैं, बाकी लोग कुछ बोल ही नहीं रहे। मैं यही बोल रहा हूं हमारा रिश्ता इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ कमजोर है, दिस इज अ इंडिकेशन ऑफ दैट कि आपको हाथ उठाने में भी तकलीफ होती है, उतनी भी राय नहीं देनी है आपको, ओके? सो अगर बस पहले आई तो बस कहां से कहां जाती अगर बस स्टैंड नहीं होते? जिन लोगों ने भी हाथ उठाया आपके लिए ये सवाल है, अगर बस स्टैंड नहीं होता तो बस कहां से कहां जाती, कहां से निकलती और कहां पहुंचती? तो ये बहुत सिंपल सा सवाल है पर ये एक आपको इंफ्रास्ट्रक्चर के नेचर के बारे में आपको एक झलक देगा।
आपको पता है बस स्टैंड की खासियत क्या है? कोई बता सकता है बस स्टैंड की खासियत क्या है? सॉरी, बिल्कुल, एक ऐसी जगह है जहां पर लोगों को पता है, पीपल नो दैट द बस विल कम टू द बस स्टॉप एंड स्टॉप देयर. नाउ द बस स्टैंड इज अ वेरी सिंपल एग्जांपल ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर. एक बस स्टैंड जब बनता है कितने सालों तक रहता है? कितने सालों तक? 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, 10 साल, 25 साल. अगर आप रूट नहीं निकाल दो तो हमेशा रहता है, इट्स ऑलवेज देयर. धूप में रहता है, छाव में रहता है, बारिश में रहता है, रायट्स में होता है, कोरोना वायरस के टाइम पे होता है, ठंड में होता है, गर्मी में होता है, इट्स ऑलवेज देयर. हमेशा वो खड़ा रहता है बस स्टैंड, और उसका काम है लोगों को और बसों को मिलाना. ये नेचर है इंफ्रास्ट्रक्चर का. इंफ्रास्ट्रक्चर इस किस्म का काम करता है, कुछ दो तीन चीजों को या कुछ लोगों को या कुछ मटेरियल्स को एक दूसरे से मिलाना. आप कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर की बात देख लो, ये इसी के दायरे में वो काम करता है. पर हम लोग बस स्टैंड के बारे में कितना सोचते हैं? सोचते हैं? बिल्कुल नहीं सोचते हैं. हमारे आजकल तो कोई, थोड़ी देर पहले हम ओला मोबिलिटी से सुन रहे थे, दिन ब दिन बस का इस्तेमाल कम होते जा रहा है. बस स्टैंड तो लोग भूल भी गए हैं, बस स्टैंड कहाँ पर हैं, घर के आसपास बस कहाँ है, पीपल डोंट नो एनी मोर. बट दैट्स द नेचर ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर. सो दैट्स समथिंग दैट्स नॉट टू ऑब्वियस फॉर यू. दूसरी चीज, इंफ्रास्ट्रक्चर ही हमेशा लॉन्ग टर्म होता है. आज की दुनिया में लोग बोलते हैं 3-4 साल इज लॉन्ग टर्म, बट कुछ देर पहले हम कुछ प्रेजेंटेशन सुन रहे थे. वॉट इज लॉन्ग टर्म इन इंफ्रास्ट्रक्चर आपके हिसाब से? वॉट इज लॉन्ग टर्म? या 25, 30, 40, 75 ईयर्स. हम लोग इस किस्म के टाइमलाइन के बारे में आजकल सोचना बंद कर दिया है. हम लोग सोचते हैं आज के बारे में, कल के बारे में, ज्यादा से ज्यादा 2 साल के बारे में. तो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो सोच है, वेरी डिफरेंट काइंड ऑफ थिंकिंग इज रिक्वायर्ड. हम ये कोई चीज ऐसी नहीं बना रहे कि 5 साल चल जाए, 10 साल चल जाए. हम बना रहे हैं ऐसी चीज जो 75 साल तक रहे. और ये हमें जानना बहुत जरूरी है कि इंफ्रास्ट्रक्चर में जब लॉन्ग टर्म बोलते हैं तो वाकई वो आपके जिंदगी के इक्विवेलेंट लेंथ होती है. लॉन्ग टर्म आपके उम्र का होता है लॉन्ग टर्म. दैट्स व्हाट वी मीन बाय इंफ्रास्ट्रक्चर इन द लॉन्ग टर्म. दूसरी चीज, इंफ्रास्ट्रक्चर के पैसे कौन देता है? आप देते हो? अभी हो सकता है यहां से कुछ लोग बिल्कुल टैक्स नहीं देते हैं, हम दिल्ली में बैठे हैं, हो सकता है. पर आजकल मोदी जी ने बहुत मुश्किल कर दिया है ऐसा कि टैक्स आप बिल्कुल ही ना भरो. दिन ब दिन मुश्किल होते जा रहा है. लेकिन आपके पैसे से बनता है. यू पे फॉर ऑल द इंफ्रास्ट्रक्चर दैट गेट्स बिल्ट इन द कंपनी, इन द कंट्री, एंड यू डोंट गेट इन्वॉल्व इन इट. आप उसमें कोई हिस्सा नहीं लेते, कोई कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं करते. एक खासियत इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में यह होती है कि इंफ्रास्ट्रक्चर में कभी भी कोई चीज जब आपको बदलनी होती है ना, तो सबकी सहमति जरूरी होती है. आप रिसेंट एग्जांपल्स ले लो, मुंबई में उन्होंने मेट्रो का शेड बनाने की कोशिश की, तो सो मच ऑफ प्रोटेस्ट. वो सही कर रहे गलत कर रहे उसके बारे में बात नहीं कर रहा हूं, पर सबकी सहमति बहुत जरूरी है इंफ्रास्ट्रक्चर में. आप कोई भी सिटी का मैप ले लो, कोई भी सिटी का, और मुझे पता है यहां पे आर्किटेक्चर स्टूडेंट्स हैं, आपको भी बोल रहा हूं, गेट सम एरियल मैप्स ऑफ एनी सिटी फॉर लास्ट 100-150 ईयर्स. यू विल नोटिस बिल्डिंग्स हैव चेंज्ड. बिल्डिंग छोटे हो गए, बड़े हो गए, बदल गए, नए बिल्डिंग आ गए, ओपन एरिया में जब बिल्डिंग बन गए, बिल्डिंग के एरिया में पार्क बन गए, लेकिन रोड्स चेंज नहीं हुए. रोड्स इन मोस्ट ऑफ द सिटीज कंटिन्यू टू बी द वे दे आर 100-150 ईयर्स. कुछ पुराने मैप्स मिलेंगे, उसमें भी आपको यही दिखेगा. तो वो एक नेचर है आपका इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में. बिल्डिंग्स चेंज होती हैं, रोड्स कभी चेंज नहीं होते. तो अगर ये चीजें हम समझ लें तो फिर हमारे पास एक अच्छा मौका है जो हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर का चैलेंज है उसको रीफ्रेम करने के लिए. उसके बारे में थोड़ा समझने के लिए आपको मैं एक पुरानी कहानी बताऊंगा. शायद आप लोग, कुछ लोग इस कहानी के बारे में जानते होंगे, बट फिर भी सुनाता हूं. न्यूयॉर्क में अर्ली 1900s, लेट 1800s, 1900s में
काफ़ी सारे लोग यहाँ से वहाँ चलते थे. न्यूयॉर्क एक पुरानी सिटी है, कई सालों से वो बहुत बड़ी सिटी रही है. एनी आइडिया हाउ पीपल यूज टू ट्रैवल फ्रॉम वन प्लेस टू द अदर? आई एम टॉकिंग अबाउट लेट 1800s, अर्ली 1900s. हॉर्स कैरिज में पहले लोग चल के जाते थे, तकलीफ होती थी, साइकिल से जाते थे. फिर लोगों को दिखाई दिया कि हॉर्स ड्रॉन कैरिज ये बहुत ही अच्छा साधन है, आप दूर जगह तक जा सकते हो. तो उन्होंने उसको इंट्रोड्यूस किया. हॉर्स ड्रॉन कैरेजेस की टैक्सीज बनी. आप अगर पुराने कोई फिल्म्स देखोगे उसमें दिखाई देगा आपको कि लोग हॉर्स वाले टैक्सीज में जाते हैं. और दिन ब दिन हॉर्स कैरेजेस बढ़ते गए. और फिर वहां पर ऐसा हुआ कि पूरे न्यूयॉर्क भर में एक लेयर बन गई पूरे सिटी में हॉर्स शीट की, हॉर्स डंग की. तो सिटी के जो लोग हैं उन्होंने महसूस किया, यार ये सही नहीं है, ये ना बहुत ज़्यादा हॉर्स कैरेजेस हो गए, इसको कम करना पड़ेगा, कोई सोल्यूशन निकालना पड़ेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर को चेंज करना पड़ेगा. तो उन्होंने इंट्रोड्यूस किया स्टीम इंजन. और स्टीम इंजन वाले उन्होंने गाड़ियां वहां इंट्रोड्यूस की. उससे क्या हुआ, क्या हुआ होगा, सॉरी, वेरी गुड, हॉर्स डंग तो खत्म हो गया लेकिन पोल्यूशन बहुत बढ़ गया. तो सब लोगों को तकलीफ होने लग गई, पार्टिकुलेट मैटर बढ़ गया, शायद हो सकता है AQI तभी, और भी दिल्ली से भी बदतर था, हो सकता है, पता नहीं, तभी था नहीं कुछ रीडिंग लेने के लिए. फिर उन्होंने बोला कि हम ऑटोमोबाइल कार इंट्रोड्यूस करते हैं. तो उन्होंने ऑटोमोबाइल कार इंट्रोड्यूस कर दी, उससे तो पोल्यूशन का प्रॉब्लम खत्म हो गया पर ट्रैफिक जैम्स आने शुरू हो गए. फिर उन्होंने सोचा लोगों को ना घर बैठे चीज़ें करनी चाहिए, लोग यहाँ वहाँ जाते हैं, ट्रैवल करते हैं, तो हमें लोगों को होम डिलीवरी अलाउ करना चाहिए. तो दे स्टार्टेड मेकिंग थिंग्स अवेलेबल ऑनलाइन. तो ऑर्डर लोग ऑनलाइन करते थे, डिलीवर हो जाता था. आज की स्टेट यह है कि न्यूयॉर्क एज अ सिटी डील्स विद मैसिव प्रॉब्लम्स ऑफ ट्रैफिक ड्यू टू डिलीवरी वैन्स. एंड द गवर्नमेंट देयर इज थिंकिंग ऑफ व्हाट डू वी डू विद डिलीवरी वैन्स. तो ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर का नेचर है. व्हाई आई टोल्ड यू दिस स्टोरी इज दिस इज हाउ वी डील विद इंफ्रास्ट्रक्चर. एक प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, एक नया प्रॉब्लम खड़ा कर देते हैं, फिर उसको सॉल्व करने के और एक नया सोल्यूशन लेके आते हैं, फिर और एक नया प्रॉब्लम खड़ा हो जाता है, और ये नेवर एंडिंग है. तो जब तक आप इस प्रॉब्लम को एक अलग तरीके से नहीं देखोगे, तब तक कोई भी चीज आपको यहां पे नया कुछ मिलेगा नहीं. तो इसको सॉल्व करने के लिए तरीके क्या है? ज्यादातर इंफ्रास्ट्रक्चर पीसमील बिल्ड होता है. पहले हम ये करते हैं, फिर हम वो करते हैं, फिर हम ये करते हैं. हम इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड कहां करना शुरू करते हैं? वेयर डू वी स्टार्ट? टिपिकली इन द बिग सिटीज, इन द लार्जर मेट्रोज. क्यों? वहां पर लोग ज्यादा है, तो हम वहां के लोगों को और बेहतर फैसिलिटीज देंगे. उससे क्या होता है, बाहर के और लोग आते हैं वहां पर, क्योंकि अभी सिटी की कैपेसिटी बढ़ गई है, मेट्रो की कैपेसिटी बढ़ गई है, ट्रांसपोर्टेशन की कैपेसिटी बढ़ गई है, रोड की कैपेसिटी बढ़ गई है, लोग और गाड़ियां खरीदते हैं. इफ यू हैड द चांस रियली यू वुड स्टार्ट फ्रॉम जीरो, सेइंग अब तक जो कर लिया लेट्स स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच, लेट्स लुक एट स्टार्टिंग फ्रॉम लाइक जीरो बेस्ड बजटिंग. क्या हम ये नहीं सोच सकते हम वहां इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करें जहां हम लोगों को जाना चाहते हैं, ले जाना चाहते हैं? क्या वहां हम इंफ्रास्ट्रक्चर ना बिल्ड करें जिससे कि लोग वहीं रहें और ऐसा ना हो कि वो उनकी जगह छोड़ के बड़े सिटीज में आए? हमें कुछ करना पड़ेगा इस साइकिल को तोड़ने के लिए. दूसरी चीज, इंफ्रास्ट्रक्चर में L1 तो बहुत चलता है, पर L1 में हम क्या देखते हैं? रॉ मटेरियल का सबसे सस्ता कॉस्ट. हम ये नहीं देखते कि मैन पावर के ऊपर क्या इंपैक्ट आ रहा है, एनवायरमेंट के ऊपर क्या इंपैक्ट आ रहा है. हम ऐसे जीते हैं कि चलो धुआं हो रहा है ना, 2000 किलोमीटर दूर से आ रहा है माल, क्या फर्क पड़ता है, एक रुपया तो बच रहा है. ठीक है, यहां पर पास में दूसरा सप्लायर है पर वो एक रुपया सस्ते में दे रहा है, वहां से भेज रहा है, पेट्रोल जा रहा है, उसका प्रॉब्लम है, यहां से क्यों लूं मैं, पास से क्यों लूं? आई थिंक वन ऑफ द थिंग्स दैट एज इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेक होल्डर्स वी नीड टू स्टार्ट ब्रिंगिंग इन इज सस्टेनेबल सोर्सिंग. वी नॉट ओनली लुक एट द मनी कॉस्ट
of what we are buying, but also the environment cost. We need to start bringing in guidelines or maybe regulation also to define a certain area from where to source. Dusri cheez hum infrastructure mein dekhte hain ki hum usko race bana dete hain ki kuch log infrastructure project jeette hain aur kuch log infrastructure project haarte hain, like order unke haath se nikal jata hai. Par isse haar to country ki hoti hai, environment ki hoti hai. Kyunki aap kisi bhi tarah se quality kam karke, shortcut maar ke, ye karke, wo karke, rate kam kar dete ho, aap encourage karte ho, jo contractors involved hai, jo tender lete hai, unko bhi kuch shortcut karne ke liye. Jo log kaam karte ho, samajhte bhi honge ki aapko samajh nahi aata wo log itne rate mein kaam hi kaise karte hain, par kaam karte hain. Aur cheeze rehti hain, kar bhi jati hain kaam. To aisa bhi nahi hai ki bahut kuch cheeze toot rahi hai ya failure ho raha hai. So I think that's something that all of us as responsible people in the industry need to start looking at. And one important thing that we need to build into infrastructure is this ability to self-sustain. Kuch saalon pehle, I don't know, aap mein se kuch logon ko yaad hoga, students ko nahi yaad hoga, refrigerator na defrost nahi hota tha apne aap se. You remember that? Band karna padta tha, button daba ke, phir wo band nikalta tha. Abhi kahi saal ho gaye hain, auto defrost hota hai. Kitna relief hai, but unhone wo system build karne ke liye kuch mehnat lagayi. पैसे भी लगाए, वो सस्ते सस्ते बेचने में नहीं लगे थे. जब हम इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं, व्हेन वी आर बिल्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, इट्स वेरी टेम्पटिंग टू से यार बाद के बाद में देखेंगे, 10 साल 15 साल तो चल जाएगा ना, तो देन उसके बाद देखेंगे. क्योंकि उस समय लगता है इट इज़ इरिटेटिंग, इट इज़ एक्सपेंसिव. पर हमें ये मुश्किल चीज़ों को अपफ्रंट डील करना पड़ेगा, तभी हम कुछ कॉन्ट्रीब्यूट कर सकेंगे. और हमारे यहाँ पे इंडस्ट्री में बहुत कुछ है सीखने के लिए, लाइक फ्रॉम सीमेंट एंड फ्रॉम ऑल द अदर सप्लायर्स, देयर इज सो मच टू लर्न. लाइक एज अ कंपनी वी आर वेल नोन फॉर कंप्लीटिंग प्रोजेक्ट्स बिफोर टाइम, वी आर वेल नोन फॉर बीइंग द मोस्ट, यू नो, हाईएस्ट एबिटा कंपनीज, वन ऑफ द हाईएस्ट एबिटा कंपनीज, दो वी डोंट कॉम्प्रोमाइज ऑन क्वालिटी, वी आर एक्नॉलेज्ड टू बी द हाईएस्ट क्वालिटी सीमेंट इन द कंट्री, यट आवर एबिटा इज द हाईएस्ट. कैसे? क्योंकि वी यूज टेक्नोलॉजी एक्सटेंसिवली, मैन्युफैक्चरिंग से लेके हमारे सप्लाई चेन में, हमारे प्लानिंग में, हमारे लोगों के कामकाज में जो लेटेस्ट अवेलेबल टेक्नोलॉजीज हैं, जो सेंसर्स अवेलेबल हैं हमारे मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के अंदर, ड्यूरिंग मैन्युफैक्चरिंग हम सेंसर्स यूज करते हैं, क्यों ना हम ये सब चीज़ें हम इंफ्रास्ट्रक्चर में ले आएं. हम ट्रक्स का टर्न अराउंड टाइम मैनेज करने के लिए बहुत सारी टेक्नोलॉजी यूज करते हैं, बट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में हर कॉन्ट्रैक्टर, हर सप्लायर अपने खुद के ट्रक ले जाता है. क्यों ना हम एक कोलैबोरेटिव अप्रोच में ऑप्टिमाइज करें ताकि ओवरऑल जो कॉस्ट है वो भी कम हो जाए और मेनली एनवायरनमेंट कॉस्ट कम हो जाए. और ये सब चीजों के लिए हमें साथ में मिलकर कुछ सोचना पड़ेगा. आप ये भी देख सकते हो कि जहां पर भी इंडस्ट्रीज हैं, प्राइवेट बिजनेसेस हैं, वो लोग लोकल कम्युनिटी को बहुत एक्टिवली एंगेज करते हैं, क्योंकि वहां पे ऐसे लोग हैं जो उसको बहुत अच्छी तरह से कर पाते हैं. बट समटाइम्स इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स रन इनटू इश्यूज एट लोकल लेवल, दैट समथिंग मे बी द इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्री कैन लर्न फ्रॉम कॉर्पोरेट्स और टेक हेल्प फ्रॉम कॉर्पोरेट्स, सेइंग हाउ डू यू हैंडल. जब आप प्लांट के लिए अक्वायर कर रहे हो या प्लांट जब चला रहे हो, तो आसपास के लोगों को आप कैसे आपके साथ मिला के रखते हो. सो ये चार चीजें हैं जो मुझे लगता है एज एन इंडस्ट्री एंड एज अ कंपनी दैट वी कैन सपोर्ट द गवर्नमेंट, वी कैन सपोर्ट द सिटीजन्स इन बिल्डिंग अप द इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ द कंपनी. वी कैन ब्रिंग इन डिजिटल मॉडलिंग, वी कैन ब्रिंग इन ऑनलाइन मॉनिटरिंग एंड स्कैनिंग, वी कैन ब्रिंग इन इंटीग्रेटेड प्लानिंग टूल्स. आई एम श्योर सम ऑफ देम आर ऑलरेडी देयर, बट जब हम कॉन्ट्रैक्टर से इंटरेक्ट करते तब लगता नहीं कि कुछ इंटीग्रेटेड प्लानिंग हो रहा है, क्योंकि बहुत रैंडमली डिसीजन कभी कभी लगते हैं हमें, बाहर से बैठे हुए लगता है. और मेनली मेंटेनेंस के लिए हमें कुछ रेगुलर मैकेनिज्म्स बिल्ड करने पड़ेंगे. तो आपके, थैंक यू फॉर योर पेशेंट लिसनिंग, आई नो आई स्पोक अ लॉट एंड मे बी ऑन समथिंग दैट यू डिडंट एक्सपेक्ट, एंड आई अप्रिशिएट यू बीइंग इन दिस कॉन्वर्सेशन फुल्ली एंगेज्ड, एंड आस्क योरसेल्फ हाउ कैन यू कॉन्ट्रीब्यूट टू नेशन बिल्डिंग. थैंक यू सो मच.